क्या होगा जब एक स्मार्टफोन के ऊपर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं बल्कि 50-50 टेम्पर ग्लासेस को लगा दिया जाए और उसके बाद उस स्मार्टफोन के ऊपर एक गन से फायर किया जाए। क्या ये स्मार्टफोन इस गन की गोली को सरवाइव कर पाएगा? जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। सबसे पहले 50 टेम्पर ग्लासेस को लाया जाता है, उसके बाद इन टेम्पर ग्लासों को बारी बारी इसके ऊपर लगाया जाता है। जब पूरी अच्छी तरह से स्मार्टफोन के ऊपर सारे गिलासों को लगा दिया जाता है तब स्मार्टफोन के ऊपर एक गन से फायर किया जाता है। तो आप देख सकते हैं ये स्मार्टफोन गन की गोली को सरवाइव कर लेता है और उसके बाद स्मार्टफोन के ऊपर से ग्लासेस को हटा दिया जाता है तो केवल 20 गिलास डैमेज हो पाते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं आपके स्मार्टफोन के टेम्पर ग्लास कितना ज्यादा पावरफुल होते हैं।